क्या आपने कभी सोचा है कि आपका पेट क्यों गुर्राता है? कुन्हा, इस पर विश्वास करें या नहीं, यह सिर्फ खाने के लिए एक अनुस्मारक नहीं है। आप देखें, जब आपका पेट और आंतें खाली होती है, तो वे आपके अगले भोजन की तैयारी के लिए संकुचन करना शुरू कर देती है। यह सिकुड़न वास्तव में भोजन के बचे हुए टुकड़ों को साफ कर देती है, और यह प्रक्रिया तब बहुत तेज होती है जब आपका पेट पहले से ही ज्यादातर खाली होता है। यही कारण है कि वह गुर्राता है।